हेलो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं इंस्टाग्राम रील्स के डबल साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सोल्व कर सकते हो। अगर आप एक इंस्टाग्राम यूजर्स हो और रील्स पर शॉर्ट वीडियो बना करके अपलोड करते हो और वहां पर आपको एक प्रॉब्लम आ रही है, जैसे ही आप अपनी वीडियो को शूट करते हो और उसको अपलोड करते हो और एडिट के ऑप्शन में जाकर के जैसे उसको सुनते हो तो उसके अंदर आपको दो साउंड इफेक्ट देखने को मिलेंगे, यानी कि दो साउंड आते हैं बैकग्राउंड से, एक साउंड और आता है और वो डबल साउंड हो जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम काफ़ी लोगों को आ रही है, बहुत लोगों के मैसेज मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे देखने को मिल रहे हैं। इस टॉपिक पर मैंने ऑलरेडी 2 वीडियो अपने चैनल पर बनाई है, तो जो तरीका मैंने उन वीडियो के अंदर बताया है उससे कुछ लोगों की प्रॉब्लम तो सोल्व हो गई, लेकिन कुछ पर्सन ऐसे हैं जिनकी प्रॉब्लम अभी तक सही नहीं हुई है। उनका फ़ोन भी सही है, सब कुछ सही है और उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को अपने फ्रेंड के फ़ोन में भी लॉगिन करके देख लिया, तब भी उनकी सेम प्रॉब्लम है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताऊंगा कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हो। डबल साउंड वाली जो प्रॉब्लम आपको आ रही है इसको कैसे फिक्स कर सकते हो। मैं आपको बताऊंगा कि रिपोर्ट कैसे करना है इंस्टाग्राम को इस चीज़ के लिए, कहाँ पर जाकर के आपको रिपोर्ट करना है और क्या लिखना है, सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप चाहते हो कि हमारी ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाए तो मेरी इस वीडियो को आपको बिना स्किप किए लास्ट तक का देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं शाहिद एसएस यूट्यूब चैनल। चैनल पर नए हो तो वे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। इंस्टाग्राम रील्स के अंदर डबल साउंड की प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है और आपने वहां पर सभी स्टेप को फॉलो भी कर लिया है, जैसे कि आपने अपने इंस्टाग्राम को डिलीट करके उसके बाद में उसको इंस्टॉल किया प्ले स्टोर पर जाकर के और दोबारा से अपनी आईडी को लॉगिन किया और तब भी आपको वो प्रॉब्लम आ रही है। आपने अपने इंस्टाग्राम का क्लियर डाटा, क्लियर कैचे ये भी कर लिया है, उसके बाद भी आपको ये सारी प्रॉब्लम आ रही है। और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जैसे कि अपने फ़ोन को अपडेट करना होता है, वो भी आपने अगर कर लिया तब भी आपको यही प्रॉब्लम आ रही है। तो समझ लीजिए कि आपके जो इंस्टाग्राम का अकाउंट है उसके अंदर प्रॉब्लम है और ये ऊपर से ही प्रॉब्लम है। अब हमें इसको कैसे सोल्व कराएंगे तो ये सब मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। मैंने जो वो 2 वीडियो अपने चैनल पर ऑलरेडी बना रखी हैं उनमें मैंने उन सभी चीज़ों के बारे में बताया है। एक फ़ोन है आईटेल के नाम से, अगर आपके पास में आईटेल का फ़ोन है तो उसमें भी ये चीज़ वर्क नहीं कर रही है, उसमें भी जो है हमारे डबल साउंड की जो है प्रॉब्लम आ रही है। तो गाइज़ यहाँ पर कुछ लोगों के पास में आईटेल नहीं है, उनका फ़ोन बिल्कुल ओके है, लेकिन फिर भी उनको ये प्रॉब्लम आ रही है। तो अब उनको करना क्या होगा, लास्ट जो स्टेज है, लास्ट जो तरीका है वो क्या है, वो ये है कि आपको इंस्टाग्राम को एक रिपोर्ट करना होगा। रिपोर्ट में आपको कुछ लिखना होगा, उनको बताना होगा अपनी प्रॉब्लम के बारे में। तो आपको क्या लिखना है, रिपोर्ट कहाँ पर जाकर के करनी है, कैसे करनी है, ये सब चीज़ें इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। बस वीडियो को स्किप करके नहीं देखना है, लास्ट तक देखना है। वीडियो अगर आप लास्ट तक नहीं देखोगे तो आप अपनी प्रॉब्लम को सोल्व नहीं करा पाओगे। और अगर आप चाहते हो कि हमारी ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाए तो बस वीडियो को लास्ट तक देखें और जो मैं आपको बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप बस आपको उसी को देखना है और उसी को उसी तरह से फॉलो करना है और देखना आपकी जो ये प्रॉब्लम है किस तरह से सोल्व हो जाती है। तो गाइस अब मैं चलता हूँ आपको लेकर के मोबाइल की स्क्रीन पर और मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको रिपोर्ट करनी है और किस तरह से जो है आपको जो है उस मैसेज को सेंड करना है इंस्टाग्राम टीम को। तो चलिए अब हम चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो हमने अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लिया है। अब आपको रिपोर्ट किस तरह से करनी है, क्या कुछ आपको लिखना है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो इसी तरह से आपको यहाँ पर जो इंस्टाग्राम को ओपन करना है और अपनी प्रोफाइल के अंदर यहाँ पर आ जाना है। प्रोफाइल पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। अब सबसे ऊपर कॉर्नर में आपको 3 लाइन देखने को मिल जाएंगी जिस पर आपको टैप कर देना है। उसके बाद में जो है सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है सेटिंग्स का। सेटिंग्स पर आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हेल्प का, तो हेल्प वाले पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर में देखिए आपको दिख रहा है एक ऑप्शन रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, इस पर आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा पॉपअप खुल करके आ जाएगा जिसमें सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिपोर्ट ए प्रॉब्लम का ही, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इस वाले पेज पर आ जाएंगे। अब यहीं से आपको अपनी रिपोर्ट को सेंड करना है, यानी कि यहीं से आपको एक रिपोर्ट डालनी है और जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसको आप यहाँ पर लिख सकते हो। अगर आप पे आती है इंग्लिश अच्छी खासी तो आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं जो भी आपकी प्रॉब्लम है, और अगर आपसे इंग्लिश नहीं आती है तो जो मैं यहाँ पर आपको लिख करके दिखा रहा हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो। मैंने यहाँ पर जो लिखा है
आप यहाँ पर अगर आपको ये दिख नहीं रहा है तो आप क्या करेंगे, इस वीडियो को आप बड़ा करके देख सकते हो और इसको 720 पिक्सल में यानी कि 720 पिक्सल में HD क्वालिटी के साथ में बड़ी स्क्रीन पे आप इसको देख सकते हो बड़ा करके। तो आपको जो है ये दिख जाएगा मैंने यहाँ पर क्या लिखा है। तो यहाँ पर जो भी मैंने लिखा है सेम लिखना है आपको, और नीचे में आप यहाँ पर देख सकते हो इंस्टाग्राम यूज़र नेम, इसके ठीक सामने यूज़र नेम लिखा हुआ है। ये तो मेरा यूज़र नेम है, आप ये वाला मत डाल देना, आपको अपना वाला यूज़र नेम डालना है यहाँ पर। ये तो मैंने बस आपको दिखाने के लिए, यहाँ पर समझाने के लिए बताया कि आपको जो है इंस्टाग्राम यूज़र नेम के सामने अपना एक यूज़र नेम भी देना है, जिससे इंस्टाग्राम आपके यूज़र नेम से आपके अकाउंट को चेक करेंगे और वो वहाँ पर आपके रील्स वाले ऑप्शन को भी चेक करेंगे। अगर उनको ऐसा लगेगा कि हाँ डबल साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो इसको फिक्स करना चाहिए, तो वो अपनी तरफ से जो है उसको फिक्स करेंगे, तुम्हारे अकाउंट को चेक करेंगे, उसको रिव्यू करेंगे, उसके बाद में आपकी प्रॉब्लम को वो सोल्व कर देंगे। तो इसी तरह से ये सब चीज़ आपको लिख देनी है जो कि मैंने यहाँ पर लिख रखी है। और अगर आप पे अच्छी खासी इंग्लिश आती है तो आप खुद जो है इसको लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपने हिसाब से लिख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अपना यूज़र नेम ज़रूर से आपको मेंशन करना है। यूज़र नेम मेंशन करने से इंस्टाग्राम टीम जो है आपके अकाउंट को आसानी से चेक कर पाती है। तो ये सब करने के बाद में आप क्या करेंगे, ऊपर में आप देख सकते हो एक ऑप्शन है सबमिट का, तो इस सबमिट वाले पर आप क्लिक कर देंगे। तो मैं सबमिट वाले पर क्लिक नहीं करूँगा क्योंकि मेरा कोई इस तरह का इश्यू नहीं है। मैं ये वीडियो सिर्फ इसलिए बना रहा हूँ ताकि जो है आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाए और आपको पता चल जाए कि किस तरह से रिपोर्ट किया जाता है। तो गाइस इस तरह से आपको यहाँ पर आ जाना है, जैसे कि मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको सब कुछ बताया है कि आपको क्या करना है। और ये सब चीज़ तब फॉलो करनी है अगर आपने इंस्टाग्राम को अपने डिलीट कर दिया हो और उसका क्लियर डाटा क्लियर कैचे भी कर दिया हो, फ़ोन भी चेंज करके देख लिया हो, तब भी आपकी यही प्रॉब्लम है, तो उसके बाद में आपको ये रिपोर्ट सेंड करनी है, वरना तो आपका काम उसी से ही हो जाएगा जो कि मैंने आपको बताया कि आप अपना मोबाइल चेंज करके देख लीजिए, या फिर अपने इंस्टाग्राम को डिलीट करके देख लीजिए, या फिर अपने क्लियर डाटा क्लियर कैचे को करके देख लीजिए, इसी से सॉल्व हो जाती है। और अगर नहीं होती है तो आपको ये वाला जो मेथड मैंने आपको बताया फिर इसको आपको फॉलो करना है। तो इससे फॉलो करने से होगा क्या कि आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जैसे ही आप यहाँ पर ये सबमिट कर दोगे तो बस ये रिव्यू के लिए चला जाएगा। अब आपको इंतज़ार करना है 2 से 3 दिन का। उसके बाद में आपके प्ले स्टोर पर आपको जाकर के ये पर डे चेक करना है कि इंस्टाग्राम का कोई न्यू अपडेट तो नहीं आया है। इसका कोई अपडेट आएगा और अपडेट आने के बाद जैसे आप उसे अपडेट करोगे तो ये प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली आपकी सही हो जाएगी। तो गाइस इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सोल्व करा सकते हो। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।